लोकसभा में जेएनयू के मुद्दे पर संग्राम जारी था। लोकसभा के बाहर राहुल और विपक्ष काफी हमलावर था नरेंद्र मोदी सरकार और स्मृति ईरानी पर, लेकिन लोकसभा में स्मृति ईरानी के जवाब के सब कायल हो गए थे। जवाब तथ्यों से लबरेज और हर तथ्य सत्य की एक मिसाल। तभी तो जो राहुल सदन के बाहर स्मृति पर हमलावर थे, वह स्मृति को सुनने का हिम्मत नहीं रख सके, क्योंकि राहुल के पास स्मृति ईरानी के इन सवालों का जवाब नहीं था। I'm coming to the issue, sir. Have patience. Have a patience. You accuse us of intolerance. Be tolerant. Suna. Hear my answer, sir. I am giving my answer. Or do I claim to be a victim of my circumstances and say that I am married to a micro-minority family? I am a woman, hence you disallow me to speak in this house. Do not, sir, play your politics with me. Let me give you an answer today that I have patiently waited for days to give. मुझसे कहा गया किस अधिकार के साथ आप जवाब देती हैं? मैं अपने कर्तव्य का पालन कर रही थी। जो सर मुझे आज सूली पर चढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, अमेठी लड़ने की यह सजा देंगे मुझे? अरे वही तो बात है, मुझे सूली पर चढ़ाया जा रहा है क्योंकि मेरे विभाग ने पत्र लिखा। ओएसी साहब के पत्र के लिए हमने गुजारिश की। In everybody's political experience, have you ever seen Rahul Gandhi go to one spot twice? No, never gone. Never gone. 600 students died for the Telangana movement. Did he go once? He did not go once. But in this, he saw a political opportunity. This child, in his statement, says no one is responsible for my death, but yet you seek to use this child for your own political ends. That is the tragedy. Whether Rahul Gandhi will stand for this freedom, I want to know. For these are the students. No, they are students. What is this depraved mentality? I have no answers for it. I have no answers for it. एक प्रमाण आज आपके समक्ष प्रस्तुत करती हूं इस हाउस में, जो अभी अभी जी मेरे डेस्क पर आया है। यह किताब है हिस्ट्री की, कक्षा चार के बच्चों के लिए, टीचर्स रीडर। What are our teachers taught? इस किताब की लेखिका है तीस्ता सेतलवाल। इस किताब को कमीशन करने वाले हैं यूपीए के कपिल सिब्बल साहब, वो यूपीए जिसकी चेयरपर्सन सोनिया जी हैं। किताब में क्या लिखा है, कक्षा चार के बच्चे को क्या पढ़ाना चाहिए? In our text and our syllabus, I'm quoting, we continue to perpetuate the colonial legacy of portraying ancient India as synonymous with Hindu and medieval India past with the Muslim. I quote from this book, Madam Speaker. Arvind Sawant ji, Maharashtra se hain. Ye kitab di gayi Don Bosco Matunga ko. School of my colleague Piyush Goyal. When we teach Shivaji, Akbar, Aurangzeb as responsible educator, animators, we need to ask, which Shivaji do we take into the classroom? I am quoting, Madam Speaker. ऐसा नहीं है कि सिर्फ शिवाजी के खिलाफ लिखा। Congress politicians allowed the killings for 3 days in the Sikh riots. That is also taught. Hindu-Christian riots in Kanyakumari.
how the propaganda of Hindu organizations targets Christian minorities. You are teaching this to a child in the fourth standard. This is their idea of secular education. History taught to standard 6. And I quote, Madam Speaker. Across universities, when Vice Chancellor said, we want to raise our flag proudly, they were condemned. Mr. Gandhi went to Uttar Pradesh and said, sare ke sare VCRSs wale hain. Shayad unko pata nahi hai ki aaj bhi sarkar mein Central University ke chancellors mein se 20 aise hain jinko Congress ne niyukt kiya. 16 वाइस चांसलर्स ऐसे हैं जिनको कांग्रेस ने नियुक्त किया. आज मैं चुनौती दे सकती हूं, कांग्रेस द्वारा नियुक्त किया गया एक भी वाइस चांसलर आकर कहे प्रमाण के साथ कि मैंने भगवाकरण किया है, मैं राजनीति छोड़ दूंगी. दुर्गा का उन्हें स्वरूप माना. जब राष्ट्र के वैभव के लिए इंदिरा गांधी ने कहा कि जाओ और इंसानियत की रक्षा करो, आज मैंने देखा, दे से पॉलिटिक्स मेक्स स्ट्रेंज बेड फेलोज. सुगता बोस जी जब अपना भाषण दे रहे थे, एकेडमिकली बहुत अच्छा भाषण है, मैं भी सराहना करती हूं, तो सोनिया जी, राहुल जी, दे वर लाइक कंपेल्ड, दे शुड, वी ऑल शुड कॉम्प्लीमेंट ईच अदर. Shook his hand. I only wished that Dr. Bose was here to gift them a book called Dead Reckoning by Sharmila Bose. Who is Sharmila Bose? Dr. Bose's sister, a renowned historian. And in the Dead Reckoning, she writes that the Bangladesh Liberation War was a fallacy. That the Pakistani army never did anything to the Bangladeshis that Indira Gandhi went to support. इसलिए आज प्रश्न ही उठता है कि सत्ता तो इंदिरा गांधी ने भी खोई थी, लेकिन उनके बेटे ने कभी भारत की बर्बादी के नारों का समर्थन नहीं किया था. इसलिए मेरा आग्रह दुर्भाग्यपूर्ण है. वेंकैया जी ने जो कहा कि कई बच्चों की मृत्यु हुई, 2012 में ही रेगुलेशन बना था यूजीसी का कि एंटी डिस्क्रिमिनेशन ऑफिसर हर यूनिवर्सिटी के कैंपस पर हो. आज मैं आह्वान करती हूं, अगर राहुल गांधी स्वयं मुझसे कहते कि स्मृति ईरानी चलिए हम दोनों मिलकर जेएनयू के छात्रों को कहे कि जिस भारत की बर्बादी के तुम नारे दे रहे हो, जिस तिरंगे को लहराने से तुम्हें शर्म आती है, उसी जेएनयू के कुछ ऐसे छात्र हैं जिन्होंने सरहद पर अपने प्राणों को त्यागा ताकि तुम आजाद हिंदुस्तान में बर्बादी के नारे दे सको. लेकिन राहुल जी ने ऐसा नहीं किया. मेरा आप सबसे आग्रह है कि जहां जहां आपको लगता है चुनौती है, आज आपने कहा SC ST के बच्चे फैकल्टी होनी चाहिए, यही निवेदन मैंने सभी वाइस चांसलर से किया. मैंने आई हैव माई सेल्फ रिक्वेस्टेड टू एवरी वाइस चांसलर दैट लिसन टू ऑल चिल्ड्रन. एवरी यूनिवर्सिटी विच फंक्शंस अंडर द एजेस ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिसन टू चिल्ड्रन. For they come with their emotional legacies and their social challenges. And it is incumbent upon us to provide them refuge and a productive life. My request is help me build this nation and not destroy it from within. प्लीज टेक योर सीट नाउ. आज मैं कहना चाहती हूं मैडम, डोंट आंसर. जब इस घटना के बारे में मैंने सार्वजनिक बयान दिया, नथिंग विल गो ऑन रिकॉर्ड, तब मैंने कहा ओनली मिनिस्टर कि इसको जाति की नजर से मत देखो. मैंने एक बच्चे की बात की.
एक दलित छात्र की बात नहीं की है। मैं चुनौती देती हूं कोई भी मुझे उंगली उठाकर कहे कि मैंने जाति के आधार पर न्याय करने का या अन्याय करने का दुस्साहस किया। मेरा नाम स्मृति ईरानी है, चुनौती देती हूं मेरी जात क्या है बताकर देखिए। नहीं बता सकते।